हेलो चिल्ड्रन। ईवीएस के फर्स्ट चैप्टर पूनम स्टे आउट के बने पहले वीडियो में आपने एनिमल्स के बारे में बहुत सारी बातें जानी थी। अब इस सेकंड वीडियो में आप कुछ और इंटरेस्टिंग बातें जानेंगे। तो चलिए हम देखते हैं। सबसे पहले हम लेंगे साउंड्स ऑफ एनिमल्स। चिल्ड्रन, डिफरेंट एनिमल्स मेक डिफरेंट साउंड्स। एनिमल्स की आवाज़ें अलग अलग तरह की होती हैं और उनको स्पेशल नाम दिए जाते हैं। जैसे आप जानते हैं, हिंदी में आपने पढ़ा होगा कि एक गाय रंभाती है, बकरी मिमियाती है, घोड़ा जो है हिनहिनाता है, गधा रेंकता है या एलिफेंट चिंघाड़ता है, शेर दहाड़ता है। ये सब एनिमल्स की आवाज़ें हैं। तो हम एक एक करके इनके बारे में पढ़ेंगे और इनको देखेंगे। यहाँ देखिए, अ काउ मूज। काउ की आवाज को हम कहते हैं मू, यानी कि गाय रंभाती है तो हम बोलेंगे अ काउ मूज। इसी तरह से अ गोट ब्लीट्स, अ हॉर्स नेज, अ कैट mews, a dog barks, a monkey chatters, a frog croaks, a bird chirps. चिड़िया चहचहाती हैं तो हम कहेंगे a bird chirps. A crow caws. इसी तरह an elephant trumpets, a lion roars, a snake hisses. सांप फुफकारता है ना तो हम कहते हैं a snake hisses. A bee buzzes, a donkey brays, a cock crows, an owl hoots, a pig grunts. साउंड्स ऑफ एनिमल्स के बाद चलिए अब बात करते हैं एनिमल्स के मूवमेंट पर, यानी कि वो एक जगह से दूसरी जगह कैसे जाते हैं। देखिए, सम एनिमल्स वॉक, यानी कि वो पैरों पे चल के आगे जाते हैं, जैसे कि हम लोग पैरों पर चलकर आगे जाते हैं। तो इसी तरह से कुछ एनिमल्स ऐसे हैं जो पाँव से चलकर आगे जाते हैं। जैसे आपके सामने बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं। जैसे देखिए, बफेलो है। बफेलो किसे कहते हैं? भैंस और गोट। इन दोनों को आपने चलते हुए देखा होगा, ये कैसे चल के आगे जाते हैं। इसी तरह आप और भी जो एग्जाम्पल्स हैं उनको याद कीजिए या देखिए अपने आसपास और उनके बारे में लिखिए। अब देखिए, कुछ एनिमल्स वॉक करते हैं तो कुछ एनिमल्स क्रॉल करते हैं। क्रॉल का मतलब होता है अपनी पूरी बॉडी के बल पर धीरे धीरे रेंग कर आगे बढ़ना। जैसे कि आपने देखा होगा लिजर्ड, छिपकली है। छिपकली जो है अपनी पूरी बॉडी पर रेंग कर आगे बढ़ती है। और इसी तरह से स्नेक, ये दोनों एनिमल्स ऐसे हैं जो कि क्रॉल करते हैं। अब ध्यान दीजिए और ऐसे ही एनिमल्स के बारे में पता लगाइए और अपनी नोटबुक में लिखिए। इसी तरह सम एनिमल्स फ्लाई, और इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल क्या है बच्चों? यस, यू आर राइट, मोस्टली बर्ड्स फ्लाई। अधिकतर जो बर्ड्स हैं वो फ्लाई करके एक जगह से दूसरी जगह जाती है, यानी कि वो उड़कर एक जगह से दूसरी जगह जाती हैं। और इसके तो आपके पास ढेरों एग्जाम्पल्स होंगे। जैसे देखिए, क्रो एंड पैरट। ये मैंने आपको दो पिक्चर्स दिखाई इनकी, और ढेरों आपके पास एग्जाम्पल हैं। तो आप किन्हीं भी बर्ड्स के नाम आगे लिख सकते हैं। मूवमेंट का एक और तरीका है, उसे हम कहते हैं स्विम करके मूव करना। तो आप देखते हैं,
जो वाटर में एनिमल्स हैं जैसे डक है या फिश है, दे स्विम, वो स्विम करके आगे बढ़ते हैं, यानी कि तैरकर आगे बढ़ते हैं। अब देखिए, कुछ एनिमल्स ऐसे भी होते हैं जो कि हॉप करते हैं। हॉप का मतलब वो आगे उछल कर या कूदक कर आगे को बढ़ते हैं। जैसे कि आपने देखा होगा कैंगरू, कैंगरू हॉप्स। कंगारू, जिसको कि हम हिंदी में कहते हैं, वो इसी तरह से आगे बढ़ता है। और ये एग्जाम्पल तो आपके सामने बहुत ही कॉमन एग्जाम्पल है, फ्रॉग। तो कैंगरू एंड फ्रॉग हॉप। तो बच्चों, इस वीडियो में आपने एनिमल्स के साउंड्स और उनके मूवमेंट के तरीकों के बारे में जाना। अब नेक्स्ट वीडियो में हम कुछ और इंटरेस्टिंग बातों के बारे में जानेंगे। थैंक यू।